हेलो फ्रेंड्स, ये हमारा बिग मॉन्स्टर 32 इंचेस रिकॉन होने के लिए जा रहा है। देखिए इसका सामान बन रहा है। ये हमारे कारीगर साहब लगे हुए हैं जी। ये पीछे एक सुनील भी है। भाइयों मैं भी हूँ इसमें यार, हर बार वीडियो में से मेरे को निकाल लेते हो भाई। प्लीज़ साथ रखो यार। पहली वाली वीडियो के लगभग 5 मिलियन व्यू हो गए और मेरे को निकाल दिया बीच में से। प्लीज़ मेरे को साथ रखो यार। ये भी आ गए हमारे छोटे वाले, ये आ गए बड़े वाले, और ये सामान लगना हो गया शुरू। ये इंडिया का हाईएस्ट स्पीकर जिसे कह लो, 32 इंची अभी तक का हमारे पास था। अभी वैसे इससे बड़ा भी कोई ले आया है, और 32 इंची का डेमो किसी ने नहीं दिया। हम इसका 32 इंच का आपको डेमो भी देंगे। भाई रखना साथ में मेरे को यार, पिछली बार वीडियो से निकाल दिया था। अब मैं बीच में आता रहूँगा बार बार। लाओ जी कुप्पी लगाओ जी। अब ये लग गया सलोशन जी। एक कुप्पी तो पूरी सलोशन की लग जाएगी इसमें एक ही बार में। ये आ गई कोन। ये कोन को फिट कर दिया जा रहा है। पेचकस ले ले, पेचकस है उसके पास। चढ़ गया हमारा सही से। बड़ा पिक्चर से इसको इकट्ठा करें इसमें। आगे करना। इंडियन मॉन्स्टर 32 इंची स्पीकर। आगे कर दबा दे अच्छे से। ये 32 इंच स्पीकर रिकॉन हो चुका है, और 29 जून को आपको इसकी लाइव टेस्टिंग भी मिलेगी विद कैमरेट। हमारे पास इसकी कैमरेट भी है। अभी तक जो लोग भी स्पीकर दिखा रहे हैं 32 इंचेस, चला के किसी ने नहीं दिखाया। मैं आपको चला करके भी दिखाऊंगा, और अपने एम्पलीफायर से चला करके दिखाऊंगा। हो गया पहलवान जी। रिंग लगना है बस। रिंग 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 रिंग। इसके रिंग भी बहुत स्पेशल हैं, एल्युमिनियम के रिंग है। इसके रिंग तो पूरे हैं ना? हाँ पूरे। और रिंग भी इसके नट बोल्ट के साथ लगेंगे। ये देखो, ये एलन की बोल्ट नट लगेंगे इसमें, इतने बड़े बड़े। तो साफ तो कर लिया होता है यार। साफ कर लो ना, कोई बात नहीं, साफ करके लगा देना, छोड़ दो अभी। साफ कर लो पहले। ये एल्युमिनियम के रिंग है इसके सारे। ब्रश मार के रख लो, एक बार साफ कर लो सारे अच्छी तरह से।
तो ये रिकॉन हो चुका है। अब रिंग लगेंगे, रिंग लगने के बाद आज ये सूख जाएगा और कल इसको कैबिनेट में डाल करके हम आपको इसकी डेमो भी देंगे। लेकिन वीडियो मैं वहीं बनाऊंगा हरियाणा जिंद में, उससे पहले वीडियो नहीं डालूंगा। 29 जून हरियाणा जिंद में बिल्कुल बस अड्डे के पास में एग्जीबिशन है और वहाँ पर हम आपको लाइव डेमो देंगे सारा। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके हरियाणा जिंद पहुँचिए। 29 जून सवेरे 10 बजे से लेकर और शाम को 5 बजे तक डेमो रेडी रहेगा। और भी बहुत सारी कंपनियाँ आ रही हैं, बहुत सारा सामान लगा रहे हैं लोग और वहाँ पर कोई एंट्री फ़ीस नहीं है, आना आपने खुद है, खाना पीना सब आपके लिए फ्री है, किसी चीज़ की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एसी हॉल भी है, आउटडोर भी है, सब कुछ यहाँ पर मिलेगा, खाना पीना सब है हमारी तरफ से, हरियाणा एग्जीबिशन वालों की तरफ से, हरियाणा वालों की तरफ से, और कुछ हमारी तरफ से भी होगा। ओके बाय, थैंक यू।